दोस्तों भी रात हो चुकी है, आप देख सकते हो। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो मैं बिल्कुल भी खुले मैदान में खड़ा हूँ, मेरे आगे पीछे कोई भी नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों मेरा चैलेंज आज का यही है, मैं खुले मैदान में 20 मिनट तक रुकूंगा और जो भी मुझे हलचल सुनाई देती है या अजीब चीज़ दिखाई देती है मैं उस चीज़ को रिकॉर्डिंग करूँगा। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे आगे पीछे बिल्कुल भी अंधेरा है और यहाँ पर अभी जानवर चिल्ला रहे हैं हमारे यहाँ पर पास में, उनकी आवाज़ शायद आपको सुनाई भी दे रही होगी। तो जानवर चिल्लाना बंद कर दिए हैं, यहाँ पर काफ़ी कीड़े भी आ रहे हैं जो मुझे यहाँ पर डिस्टर्ब कर रहे हैं। गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे आगे पीछे बिल्कुल अंधेरा है और मेरी यहाँ पर सेफ जगह है, मैं यहाँ से कहीं भी नहीं जाऊँगा बल्कि यहीं से रिकॉर्डिंग करूँगा जो भी हलचल और मुझे अजीब चीज़ें सुनाई देती है। मुझे 5 से 10 मिनट हो चुके हैं, अभी तक मुझे यहाँ पर कुछ भी ऐसी चीज़ सुनाई नहीं दे रही है जिससे मुझे डर लगे या फिर ऐसे कोई भी जानवर की आवाज़ नहीं आ रही यहाँ पर आसपास से। वो पहले ही आवाज़ आई थी, अब वो जानवर की आवाज़ भी नहीं आ रही। गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ यहाँ पर इस प्रकार के कीड़े आ रहे हैं। तो गाइस मुझे यहाँ पर अभी किसी चीज़ की आवाज़ आई जैसे कि कोई अलग ही आवाज़ थी। तो दोस्तों चलता हूँ, अभी डर लगने लगा है। तो इस वीडियो को यही ख़त्म करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हॉन्टेड वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना और हॉन्टेड वीडियो के लिए आप कमेंट में अपनी ज़रूर राय दें। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।